with that. Write down. Each resistor is of R, and if equivalent resistance, question is, if equivalent resistance between A and B is given to be 1 ohm, find R. This is the question. Find small r if equivalent resistance between A and B is 1 ohm. So yes, students, try this question. Hurry up. You know the rules of series and parallel combination of resistances. So based on that, hurry up, do this. चलिए जल्दी से सॉल्व करिए. ये जो क्रिस क्रॉस पोर्शन है, दैट मीन्स दीज थ्री रेजिस्टेंसेस आर इन पैरेलल. सो द सर्किट रिड्यूसेस टू R by 3, इनका पैरेलल में हो गया R by 3. So the circuit reduces to this. Now very easily you can find these two are in series combination and then in parallel with this small r. So solve for it. R by 3 into R over R by 3 plus R. उन दोनों का हो गया series में simply add करेंगे हम. तो ये हो गया R by 3 plus R in place of these two in green. 4R by 3 हो गया इनके place में. Then our circuit further reduces to this. 4R by 3 and R. So now they are in parallel. 4R by 3 into R over 4R by 3 plus R, and this is given to be 1. So find small r now. Very easily now you can find small r. चलिए बताइए small r कितना r. Yes, how much is small r? Anyone? हाँ जी बताइए आंसर क्या आ रहा है. यस तुषार, व्हाट्स द आंसर? सेवन बाय फोर. यस, सेवन बाय फोर ओम. सो द आंसर इज 7/4 ohm. नाउ नोट डाउन दिस क्वेश्चन. एन इनफाइनाइट नेटवर्क ऑफ रेजिस्टेंसेस इज गिवन टू अस. An infinite network of resistances is given to us. We are to find equivalent resistance of this network of resistances. Okay. So in such questions, we'll assume let R be the equivalent resistance. Let R be the equivalent resistance of this combination. Right. Then we can draw one unit and let us take the entire circuit otherwise connected in parallel. Ek unit pehle minimum draw karenge in these types of questions, and then we will assume that rest of the circuit is connected here in parallel and its resistance is also R because the network is infinite. ठीक है, तो अगर infinity में हम एक चीज add कर देंगे still it will remain infinity. या इन्फिनिटी में से एक चीज एक्सट्रैक्ट कर लेंगे इट विल स्टिल रिमेन इन्फिनिटी. तो हमने वन यूनिट प्लस इनफाइनाइट नेटवर्क के रेजिस्टेंस को अटैच कर दिया है एंड द रेजिस्टेंस ऑफ दिस होल कॉम्बिनेशन दिस इज ऑल्सो आर. दिस इज द मेन थिंग कि इस कॉम्बिनेशन का फर्दर रेजिस्टेंस भी आर ही है. सो वट विल बी आर इक्वेजन? सो हाउ वी विल राइट द इक्वेजन? फर्स्ट ऑफ ऑल 5 एंड आर दीज आर इन पैरेलल एंड देन इन सीरीज विद दिस 5 ओम. So R is equal to 5R
over 5 plus r plus 5. Did you get this equation? कैसे लिखी हमने? अगर इस इक्वेशन में कोई भी डाउट है स्टूडेंट्स, यू कैन आस्क, बिकॉज दिस इज द बेसिक इक्वेशन, मेन इक्वेशन बाय विच वी विल सॉल्व दिस न्यूमेरिकल. यस, मैं रिपीट कर दूं एक बार. ये देखो ना कि हमने पहले वन यूनिट ड्रॉ किया, दिस इज आवर वन यूनिट, ठीक है. देन वी हैव अज्यूम दैट द होल इनफाइनाइट नेटवर्क इज कनेक्टेड इन पैरेलल टू दिस वन यूनिट. दिस यूनिट इज रिपीटिंग ओवर एंड ओवर. तो हमने एक यूनिट बना दिया और बाकी सारा रेजिस्टेंस हमने आर बोल दिया. And further, we have also said that R is the equivalent resistance of this infinite network also. तो ये जो अब मैंने reduced network draw किया, इसका resistance भी R है. क्योंकि ये infinite resistance में अगर आप एक और unit का resistance add कर देते हो, still it will remain in the resistance of infinite network. तो अब आपने 5 और R को parallel में निकाला, ये आ गया 5R over 5 plus R. Then उसके बाद ये आ गया आपके पास. A, B, this is 5 and this is अभी आपने निकाला 5R over 5 plus R. So now these two are in series. A की वायर है तो हमने इसको प्लस कर दिया, प्लस 5 कर दिया. Did you get it now? And ये जो रेजिस्टेंस है वो स्टिल वो अभी R ही है, क्योंकि इन्फिनिटी में से एक बकेट आप ओशन में से निकाल लो वो या एड कर दो, वो अभी भी इन्फिनिटी ही रहेगा, है ना. So is this equation clear now? Yes, ma'am. Okay, चलिए अब इसको solve करके quadratic आ जाएगी, and then you will find the roots of that quadratic, and then that will be the solution. So 5R plus R square is equal to 5R. ठीक है, ये इधर multiply कर रहे हैं. 5R plus R square is equal to 5R plus 25 plus 5R. ठीक है, तो ये आपकी क्वाड्रेटिक आ गई, आर स्क्वायर माइनस 5R माइनस 25 इक्वल टू 0. सो दिस इज योर क्वाड्रेटिक, यू विल सॉल्व दिस एंड फाइंड द रूट्स. तो ये कुछ अंडर रूट में, मतलब पॉइंट्स में आएगा आपका आंसर. चलिए सॉल्व कर लीजिए. कैसे यूज करोगे? माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट, बी स्क्वायर माइनस 4AC ओवर 2A. सो दैट विल गिव अस द रूट्स. So this will give you 8 point something, that is your answer after solving. Okay, so this way you will be doing infinite network problems. Chaliye next question karte hain. Let us do next question. Write down. A uniform wire of resistance 20 ohm. A uniform wire of resistance 20 ohm having resistance 1 ohm per meter. Total resistance 20 hai and per meter uska resistance hai 1 ohm. So a uniform wire of resistance 20 ohm having resistance 1 ohm per meter is bent in the form of a circle. Is bent in the form of a circle
if equivalent resistance between M and N, if equivalent resistance between M and N is 1.8 ohm, if equivalent resistance between M and N is 1.8 ohm, find the resistance of shorter section. So you have to find the resistance of this shorter section. Okay. So if X is the, let us say X is the resistance of longer section. So what would be the resistance of shorter section? ठीक है मतलब कि let us assume कि x is the resistance of let us say shorter section, let x be the resistance of shorter section, then what will be the resistance of remaining portion of the wire? That will be कितना होगा 20 minus x, because the whole resistance of the wire is 20 minus x. So if x is the resistance of shorter section, what would be the resistance of longer section? It would be 20 minus x, kyunki dono ka total mila ke 20 banta. Now who will tell me that whether this x and 20 minus x is in series or in parallel? Yes, kaun batayega? X and 20 minus x are in series or in parallel? Yes. Batao bachche. Mam parallel. Parallel mein, yes. Because they are connected between same two points M and N. ठीक है ये जो 20 minus x है ये भी M and N में connected है और ये x portion है this is also connected between the same two points. So these are in parallel. So the question is how to find their resistance in parallel. So x into 20 minus x, this is the way of writing, over x plus 20 minus x, this is the equivalent resistance and it's given also. Its value is 1.8 ohm. So from here you solve that and find x. चलिए यहाँ से अब x निकालना है आपको. That will give you resistance of shorter section. Add it as it is asked. ठीक है चलिए करिए इसको solve. Hurry up, tell me what is x. Yes. क्लास बताइए एक्स कितना आ रहा है. अगेन यू विल गेट अ क्वाड्रेटिक एंड एक्स विल कम आउट टू बी 2 ओम. आपका आ जाएगा एक्स इज 2 एंड 18. 18 तो हो नहीं सकता, वो तो लार्जर सेक्शन का रेजिस्टेंस होगा. सो दैट वुड मीन दैट एक्स इज 2 ओम. ओके सो दीज टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आर देयर. चलिए लेट अस डू द नेक्स्ट थिंग. Find equivalent resistance between A and B again. ये A और B given है. आपको equivalent resistance निकालना है. Yes, answer in 1 minute. कितना answer आएगा? 1 ohm. Yes. Others are also there. अब अगर मैं यहां पे भी लगा दूं, देन इफ आई कनेक्ट 1 ohm हियर ऑल्सो, नाउ व्हाट वुड बी योर आंसर? अब क्या होगा? 1 नहीं आएगा. हाँ कैसे आएगा? 1 नहीं होगा. कैसे आएगा ये? मैम व्हीटस्टोन ब्रिज. हाँ दिस इज कॉल्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. तो इसको आपने कैसे सॉल्व किया है गितेश? कैसे सॉल्व किया आपने? नहीं मैम पता है, बस व्हीटस्टोन ब्रिज जो तो वो ही आंसर आता होता है. अब देखो इसका एक्सप्लेनेशन. वो जब उसके अंदर वो इक्वल लेंथ क्यों, तो R1 प्लस R2 इक्वल टू R3 पे रेजिस्टेंस क्यों? अगर रेजिस्टेंसेस इन टू आर्म्स आर बैलेंस्ड, दिस ओवर दिस इज इक्वल टू दिस ओवर दिस, तो हम ये सेंटर रेजिस्टेंस ओमिट कर सकते हैं. जो सेंटर वाला रेजिस्टेंस है उसको ओमिट कर सकते हैं. बट वॉट इफ द ब्रिज इज अनबैलेंस्ड? अगर ब्रिज बैलेंस नहीं हो फिर क्या करोगे? अगर मैं वैल्यूज चेंज कर दू साइड पे, देन वॉट यू विल डू? सॉल्व करेंगे. सपोज मैं अब इसको ऐसे कर रही हूं हियर,
I change the values 5, 10, 10 and 5. Now the ratio of resistances in two arms is not the same. Now we can't ignore the central resistance. Ab hum kaise solve karenge? So we can use star delta conversion method. We can use star delta without using Kirchhoff laws. I think aapne tuitions mein padh liya hoga. But without using agar Kirchhoff laws aapko karna hai, so you have to use star delta conversion. So I am telling you ki delta ka star kaise banega. Ye dekhi. This arrangement of three resistance is called a delta. Delta shape ban rahi hai na. Suppose these resistances are R1, R2 and R3. Ab iska humne star banana hai. ठीक है, इसका हमने स्टार बनाना है. तो नाउ यू सी केयरफुली, ये वाला जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, दिस विल बी, यू कैन से कॉम्बिनेशन ऑफ दीज टू पॉइंटिंग इन दैट डायरेक्शन. तो आपका इसका रेजिस्टेंस आएगा R1 R2 ओवर टोटल रेजिस्टेंस R1 प्लस R2 प्लस R3. सो नोट डाउन द फॉर्मूला. तो अगर आपने डेल्टा को स्टार में कन्वर्ट करना है तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा. And on the other hand, if you think of this resistance as combination of this and this, okay, so iska formula ban jayega aapka R1 R3 over total resistance R1 plus R2 plus R3. Ye note kar dijiye. And if we say that this resistance is the combination of these two, तो इसका फॉर्मूला बन जाएगा R2 R3 ओवर R1 प्लस R2 प्लस R3. सो लेट्स अप्लाई इट इन द करंट सिचुएशन. करंट सिचुएशन में इसको अप्लाई करते हैं, इसको प्रॉपर स्टेटमेंट कन्वर्ट कर देते हैं. सपोज द सेंट्रल रेजिस्टेंस इज 5 ओम. एक्चुअली बुक में क्वेश्चन है बट यूजिंग किरचॉफ लॉ किया हुआ है, हम विदाउट यूजिंग किरचॉफ लॉ कर रहे हैं राइट नाउ. तो देखिए, अब मैं ये जो थ्री रेजिस्टेंसेज है ना, लुक केयरफुली, these three resistances, ये वाले, इनको इनका डेल्टा बना हुआ है, इसका मैं स्टार बनाने जा रही हूं. ठीक है, तो देखिए, तो हाउ वी विल आई ड्रॉ. अब इसका मैं स्टार बना रही हूं लाइक दिस. इन तीनों का मैंने स्टार बनाया, इसका, इसका और इसका. बाकी ये दोनों तो ऐसे ही रहेंगे, ये दोनों इस तरह से और इस तरह से, ये तो ऐसे ही रहेंगे कनेक्टेड, तो उनको हम ऐसे ही ड्रॉ कर लेते हैं. इनको ऐसे ही कर लेते हैं. ये हमारा सर्किट रिड्यूस हो गया. दीज आर स्टिल 10 ओम एंड 5 ओम. लेट अस राइट रेजिस्टेंस ऑफ दिस, दिस एंड दिस यूजिंग दीज फॉर्मूलास. ठीक है, तो ये हमारा हो गया फर्स्ट वन. फर्स्ट वन का क्या बनेगा, ये 5 इंटू 10 ओवर 5 प्लस 5 प्लस 10, मतलब 50. तो इसका रेजिस्टेंस कितना हो गया, 2.5 ओम. गॉट दिस, वी हैव यूज दैट फॉर्मूला, 2.5 ओम. अब इसका निकालते हैं, इसका निकालते हैं 5 इंटू 5 25 ओवर 20. ठीक है, दैट इज 25 अपॉन 20 5 बाय 4. तो ये कितना हो गया, 5 बाय 4, 1.25. और थर्ड निकालो. अब ये जो थर्ड है, इसका रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे आप, वही 10 इंटू 5 50 ओवर 20, सो 2.5 ओम. इज दैट क्लियर, कैसे मैंने तीनों रेजिस्टेंस निकाले, इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? ये से यस और नो? हाँ जी, यस मैम, क्लियर है ना आपको? अब देखो, आप वेरी इजीली नाउ यू कैन सॉल्व दिस एंड दिस इन सीरीज, दिस एंड दिस इन सीरीज, उसके बाद वो दोनों पैरेलल में और ये फिर सीरीज. तो अब आपका सर्किट बहुत ही इजी हो गया, बहुत ही सिंपल हो गया. सो लेट अस फाइंड दैट नाउ. तो 1.25 प्लस 10, this becomes 11.25. this is still 2.5 ohm. then in this lower circuit, 2.5 plus 5 is 7.5.
अब ये 11.25 एंड 7.5 दे आर इन पैरेलल, सो 11.25 इनटू 7.5 ओवर 11.25 प्लस 7.5, इसको सॉल्व करिए, ये आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ जाएगा अनबैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज का। चलो करो सॉल्व और मुझे बताओ आंसर। चलिए सॉल्व करिए एंड टेल मी द आंसर। बच्चे इतनी अटेंडेंस जो है ध्यान रखिए थोड़ा सा। चलो टेल मी व्हाट डू यू गेट आफ्टर सॉल्विंग 11.25 इनटू 7.5 दैट इज 84.375, ठीक है, डिवाइडेड बाय 11.25 प्लस 7.5, 18.75 से डिवाइड करना है इसको, सो यू गेट 84.375 डिवाइडेड बाय 18.75 ये आ गया 4.5, 4.5 प्लस 6.5, सो टोटल रेजिस्टेंस ऑफ दिस सर्किट इज 7 ओम, सो द रेजिस्टेंस ऑफ दिस व्हीटस्टोन ब्रिज कम्स आउट टू बी 7 ओम। Is that clear, students? Star delta conversion you can use in these types of questions because sometimes it will be written that without using Kirchhoff laws इसको करिए। तो अगर तो bridge balanced है, then there is no question, आप ignore कर दोगे central resistance को। But if it is there, then you have to find by this method। ठीक है? चलिए next question करते हैं हम। Next question। बनाइए इसको। फाइंड इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी, ईच रेजिस्टर इज ऑफ आर, यस एनी आइडिया कौन सा नेटवर्क है ये? यस ओरल क्वेश्चन है ये, यस कोई आइडिया क्या होगा इसका आंसर? दीज आर कांट यू सी टू व्हीटस्टोन ब्रिजेस कनेक्टेड, ये ऊपर वाला ये जो है ये एक व्हीटस्टोन ब्रिज है ये, और ये नीचे वाला एक और व्हीटस्टोन ब्रिज है, सो यू कैन सी टू व्हीटस्टोन ब्रिजेस एंड वी हैव सीन दैट व्हेन द ऑल द रेजिस्टेंसेस ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज आर द सेम देन आंसर इज ऑल्सो द सेम, लाइक अगर हम 111 है सबका तो हमारा आंसर 1 ओम आ रहा था, तो यहाँ पे आर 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 है, तो इसका मतलब उस व्हीटस्टोन ब्रिज का आंसर हमारा कितना आएगा? आर आएगा, तो ऊपर वाले का आर आ गया और लोअर व्हीटस्टोन ब्रिज का भी आर आ गया, तो आपके अब ये दोनों किसमें कनेक्टेड है? पैरेलल में, आप देख सकते हो ये एक व्हीटस्टोन ब्रिज का कनेक्शन है, तो ये दूसरे का कनेक्शन है, सो दे आर कनेक्टेड बिटवीन सेम पॉइंट, ठीक है, और इधर ये दूसरा कनेक्शन है इसका और ये दूसरा इसका है, तो इधर से भी आप ऐसे बना सकते, दैट मींस दे आर कनेक्टेड इन पैरेलल, यू कैन वेरी इजीली फाइंड आउट, सो व्हाट इज द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ऑफ दिस नेटवर्क, दैट इज आर बाय 2, ठीक है, तो 2 मिनट लगे बस इसको सॉल्व करने, देखते पता लग जाएगा व्हीटस्टोन ब्रिज है तो आप अकॉर्डिंगली कर सकते हो। ऑल राइट स्टूडेंट्स, कोई डाउट इसमें? क्लियर है बच्चे? बताओ से यस और नो। यस मैम। ओके, तो अब एक
क्वेश्चन करते हैं जो बोर्ड में आया था एग्जाम में, तो चलिए उसका आप बताइए. Sometimes without using Kirchhoff laws also the questions are asked. So this is your question. There are five resistances and these are two points A and C. ठीक है, these are two points here, A and C. Draw करिए इसको. So can you find equivalent resistance of this network? Find equivalent resistance of this network. कौन बताएगा? यस स्टूडेंट्स, हु विल टेल मी? इजंट इट अ व्हीटस्टोन ब्रिज? बच्चे व्हीटस्टोन ब्रिज ही नहीं बन रहा, ये लग रहा है कि नहीं लग रहा? ये सेकंड वाला नहीं, मैं फर्स्ट डायग्राम की बात ही कर रही हूं, वो तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन. ये व्हीटस्टोन ब्रिज ही नहीं बन रहा, क्योंकि अगर आप इसके पॉइंट्स को सपोज नेम कर दो, सपोज दिस इज योर डी पॉइंट, वेट, चलो दोबारा ड्रॉ करना पड़ेगा. सपोज ये आपका डी पॉइंट है, this is A point, this is C point, this is D point, this is B and this is O point. ठीक है, तो अब आप इनको अलग अलग अरेंज कर सकते हो along Wheatstone Bridge. आप इसको Wheatstone Bridge के along अरेंज कर सकते हो. ये आपका ए पॉइंट हो जाएगा, ये डी हो जाएगा, ये सी हो जाएगा और ये बी हो. यू कैन अरेंज लाइक दिस. तो मतलब ये आपके दो पॉइंट्स हैं, एंड पॉइंट्स हैं, जिनके अक्रॉस फाइव रेजिस्टेंसेस कनेक्ट किए गए. ऑल दीज विल बी इन द फॉर्म ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज. सो दिस इज नथिंग बट अ व्हीटस्टोन ब्रिज अरेंजमेंट. सो इट्स आंसर इज गोइंग टू बी आर. ठीक है, सो दीज फाइव रेजिस्टेंसेज आर कनेक्टेड इन व्हीटस्टोन ब्रिज अरेंजमेंट. So on the same lines, let us do a question that I was telling you was asked in board exam. ठीक है, चलिए वो करते हैं. बोर्ड में ये पूछा गया था, तो लॉजिक ये रहेगा. बनाइए व्हीटस्टोन. This is A, B, C. This is 2.4 ohm here. Battery is of 6 volt. 2 ohm, 10 ohm, 4 ohm, 3 ohm and X. चलिए बताइए. First of all, what is the resistance of this? What is X? पहले निकालिए X and find current flowing through the circuit. So you have to do two things here. You have to find unknown resistance X and find current flowing through the circuit from the battery. चलिए resistance कैसे निकालेंगे? Ratio of arms equal कर देंगे बस. This over this is equal to this over this. Central को तो आप ignore ही करने वाले हो. If they are saying that हाँ, ये भी note करिए that the statement is no, if no current flows through section AO, अगर no current flow कर रहा है, yes, that means the bridge is balanced. क्योंकि अगर आपके side वाले ratio जो है वो same रहेगी, तो no current will flow through the central resistance. That's why we ignore it. ठीक है, तो they are saying if no current flows through section AO, find X.
also calculate current drawn by the circuit from the battery. So there are two parts of this question. ठीक है, चलिए करके रखेंगे. मंडे को मैंने पूछना 2/3 is 4/x. तो यहां से आपने x निकाल लिया. ठीक है बच्चे, वेंसडे इज योर टेस्ट डे. वेंसडे इज योर टेस्ट डे, तो आपका टेस्ट होगा